बहुत समय पहले घने पेड़ों से भरे एक सुंदर जंगल में टूनी चिड़िया और टूना चिरवा रहते थे। दोनों एक ही पेड़ पर रहते, एक दूसरे के बिना उनका कोई काम नहीं चलता था। टूनी बेहद होशियार और बोलने में तेज थी, जबकि टूना थोड़ा शांत लेकिन समझदार चिरवा था। दोनों की जोड़ी को जंगल के सभी जानवर सच्ची दोस्ती की मिसाल कहते थे। एक सुबह सूरज की किरणें जब पत्तों के बीच से छनकर आईं, तो टूनी ने अपने छोटे से घोंसले से झांका। टूनी, अरे वाह, क्या प्यारी सुबह है टूना। चलो नदी किनारे चलते हैं, थोड़ा दाना चुगेंगे और नहाएंगे भी। तुम्हारा ये रोज का उत्साह देखकर तो सूरज भी शर्मा जाए टूनी। पर जरा सोचो, कल रात तूफान आया था, कहीं पेड़ों के नीचे पानी जमा ना हो गया हो। अरे रहने दो, डरपोक कहीं के। थोड़ी सी बारिश में क्या हमारा जोश कम हो जाएगा। टूना हंस पड़ा और दोनों उड़ चले, आसमान में ऊंचाई पर, पंख फैलाए, हवा से बातें करते हुए। नदी किनारे पहुंचकर टूनी ने झट से कुछ बीज चुग लिए। टूना, तुमने कभी सोचा है हम दोनों अगर इस जंगल से बाहर निकल जाए तो क्या होगा? क्या मतलब? हम यहाँ इतने खुश हैं, सब हमें जानते हैं। बाहर जाने की क्या जरूरत है? जरा सोचो तो सही, नए पेड़, नए दोस्त, शायद कोई बड़ा पेड़ जहां हम दोनों के लिए और भी सुंदर घर बना सके। पर वहाँ खतरे भी होंगे, शिकारी, बड़े पक्षी, इंसान। हमें इस जंगल की तरह कोई नहीं समझेगा। तुम्हें तो हर जगह डर ही दिखाई देता है। उड़ना सीखो, डरना नहीं। हाँ, अगर मैं डरता नहीं होता तो तेरे साथ हर रोज इतनी ऊंचाई पर कैसे उड़ता? टूनी थोड़ा मुस्करा दी। दोनों ने नदी का ठंडा पानी पिया और पास की एक डाल पर बैठ गए। शाम होते होते आसमान में काले बादल छा गए, हवा जोरों से चलने लगी। टूनी बोली, लगता है आज फिर तूफान आएगा। टूना, चलो जल्दी घर लौटते हैं। दोनों अपने पेड़ की ओर उड़ने लगे, मगर हवा इतनी तेज थी कि उड़ना मुश्किल हो गया। टूनी, मेरे पीछे पीछे रहना, ऊपर मत उड़ना। ओके। मैं ठीक हूँ, मुझे कुछ नहीं होगा। अचानक एक तेज बिजली चमकी और पास के पेड़ पर गिरी। डर के मारे टूनी का संतुलन बिगड़ गया और वो नीचे गिर पड़ी। टूना ने उसे बचाने की पूरी कोशिश की, पर हवा के थपेड़ों ने उसे भी दूर उड़ा दिया। रात गुजर गई। सुबह टूना ने आंखें खोली। वो किसी और हिस्से में था, अपने पेड़ से बहुत दूर। टूनी, तू कहाँ है? उसने बार बार पुकारा, पर कोई जवाब नहीं मिला। दूसरी ओर टूनी भी किसी दूसरे पेड़ के नीचे गिरी पड़ी थी। चोट तो आई थी, पर जान बच गई थी। टूना, तू कहाँ गया? मैं तो तुझ पर हंसती थी, पर तू ही मेरा सहारा था। वो धीरे धीरे उड़ने लगी, मगर कमजोर थी। उसने ठान लिया, मैं टूना को ढूंढ कर ही रहूंगी। दिन बीतते गए। टूनी हर पेड़, हर नदी किनारे जाकर पूछती, क्या किसी ने एक भूरे पंखों वाले चिरवे को देखा है? उसका नाम टूना है। जंगल के जानवर भी उसकी मदद करने लगे। एक दिन वो एक बूढ़े उल्लू से मिली। उल्लू, तू जिस चिरवे की बात कर रही है, वो पश्चिमी पहाड़ियों के पास देखा गया है। वो हर रात किसी टूनी को पुकारता है। टूनी की आंखों में आंसू आ गए। सच? तो वो जिंदा है? टूनी पूरी ताकत से पश्चिम की ओर उड़ चली। रात का समय था। पहाड़ियों के नीचे एक अकेला चिरवा बैठा था। टूना, उसकी आंखें झुकी थीं, आवाज में थकान थी। टूनी, तू होती तो मैं फिर से हंस पाता। अचानक हवा में एक आवाज गूंजी, तो फिर हंस लो, मैं आ गई हूँ। टूनी, मुझे लगा मैं तुझे खोई चुका हूँ। मैं भी यही सोचती रही, पर हमारी दोस्ती इतनी कमजोर नहीं है। दोनों देर तक एक दूसरे से बातें करते रहे, अपने डर, अपने एहसास और अपने सपनों के बारे में। अब दोनों ने फैसला किया कि वे अपने पुराने पेड़ पर नहीं लौटेंगे। वे वहीं पहाड़ियों के पास एक नया घोंसला बनाएंगे। टूनी, अब
हम यहाँ रहेंगे जहाँ कोई तूफान हमें अलग न कर सके। और अगर तूफान आया भी तो हम एक दूसरे का हाथ नहीं छोड़ेंगे। वादा। वादा हमेशा के लिए। दोनों ने साथ मिलकर पत्तों, टहनियों और घास से एक सुंदर सा घर बनाया। हर सुबह वे सूरज को नमस्कार करते, दाने चुगते और नए पंछियों से दोस्ती करते। एक दिन एक छोटी गौरैया उनसे मिलने आई। गौरैया, आप दोनों इतने खुश कैसे रहते हैं? क्या कभी झगड़ा नहीं होता? झगड़ा तो होता है, पर हम कभी एक दूसरे को छोड़ने की बात नहीं करते। दोस्ती का मतलब है जब एक गिरता है तो दूसरा उसे उठाता है। मुझे भी अब सच्ची दोस्ती की समझ आ गई। समय बीतता गया। टूनी और तूना की जोड़ी जंगल में मिसाल बन गई। सब कहते, अगर सच्ची नियत हो तो तूफान भी दोस्ती को नहीं तोड़ सकता। एक शाम दोनों पहाड़ी की चोटी पर बैठे सूरज को डूबते देख रहे थे। टूनी, टूना, याद है मैं बाहर जाने की जिद कर रही थी? अगर तूफान ना आता तो शायद हम कभी यहाँ ना पहुँचते। हाँ, कभी कभी मुश्किलें हमें बेहतर जगह ले जाती हैं। हवा में उनके पंखों की सरसराहट और पहाड़ों से टकराती गूंज में वही मधुर आवाज थी। टूनी और टूना, सच्ची दोस्ती की कहानी।